रमेश अरोड़ा फ्रॉम कैड कैम सोल्यूशन मेरठ। आज एनएक्स के अंदर हम लोग बनाने वाले हैं इंजन वी ब्लॉक इंजन का क्रैंक केस बनाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने एक प्लेन ले लिया और यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ प्रोफाइल की हेल्प से। प्रोफाइल ही लीजिएगा और प्रोफाइल से मैंने लिया क्लिक और इधर की तरफ जाते हैं। एंगल को मैं भी बाद में सेट करने वाला हूँ और क्लिक और सेकंड लेंथ ये परपेंडिकुलर रहना चाहिए। क्लिक और फिर ये छोटा छोटा कर लेते हैं ये आपने पैरेलल रहना चाहिए दोनों लाइन। अब फिर नीचे की तरफ लेता हूँ और क्लिक। अब इसकी मैं डायमेंशन कर देता हूँ। इसे डबल क्लिक करिए। ये जो लेंथ है ये है 140। एंटर कर देते हैं ये 140 और ये वाली है इसे डबल क्लिक करते हैं ये 130। 130 का नीचे का जो ये है इसे डबल क्लिक करिए। ये टोटल ये वाला गैप मैं देखता हूँ, ये मेरे पास है नहीं, लेकिन इस पॉइंट को और इसे क्लिक करके कांस्टेंट कर देते हैं और फिर लाइन में ये जो पॉइंट है और ये इसके बीच में गैप जो है ये दिया हुआ है 80। तो ये इस टाइप से कुछ आ जाएगा। अब एंगल बचता है तो एंगल के लिए मैं यहाँ से लेता हूँ एंगुलर डायमेंशन और जूम कर लीजिएगा थोड़ी सी। इन दोनों के बीच का एंगल है 45 और क्लोज। और इस पूरे पोर्शन को मेरे को मिरर करना है तो यहाँ से आते हैं और मिरर कर्व लेंगे और इन कर्व को मैंने सेलेक्ट कर दिया अबाउट सेंटर लाइन और ओके। ये बन चुका है, इसे करेंगे फिनिश और इसे मैं करने वाला हूँ एक्सट्रूड और एक्सट्रूड में लेंगे सिमेट्रिक। क्लिक और 260 का टोटल इसकी हाइट रखनी है तो इसे मैं सिमेट्रिक लेता हूँ और 260। अब ये 260 फोर साइड में चला गया है तो 130 और ओके। तो ये पहला स्टेप मेरा कंप्लीट हो गया है। कुछ स्टेप से फिर स्केच में चलेंगे। जो प्लेन मैंने पहले लिया था वही प्लेन फिर से लेने वाला हूँ ओके। और थोड़ा जूम करिए और यहाँ पे अब मुझे बनाने हैं रेक्टेंगल और यहाँ से क्लिक करते हैं और ये जो है इसे आप कर दीजिए ओरिएंट। ओरिएंट रेक्टेंगल हो जाएगा। एक भाई पैरेलल चल सकता है क्लिक। दो तीसरा चौथा और ये पाँचवा। तो ये हमें बनाने हैं 1 2 3 4 5 बनाने हैं। 5 मैंने यहाँ पे ले लिए हैं। अब इनकी डायमेंशन लेते हैं तो इसे फिनिश करिए और ये जो दिया हुआ है ये रेडियस दे रखा है 3 का रेडियस है तो ये बैठेगा 6। तो इसे कर देते हैं 6 और क्लोज। और फिर यहाँ से मैं ज्योमेट्री में जाता हूँ और ज्योमेट्री में लेता हूँ इक्वल और ये जो लेंथ है ये सबकी लेंथ जो है इक्वल हो गई है। अब बात आती है मेरे पास डायमेंशन की तो मैं डायमेंशन लेता हूँ और यहाँ से क्लिक किया और जो दिया हुआ है वो ये पॉइंट इसके बीच का क्लिक। सबसे पहले वाला का जो गैप है ये है 21। फिर सेम पॉइंट या आप लाइन भी ले सकते हैं इन दोनों के बीच का क्लिक। फिर ये दिया हुआ है 44। फिर ले लीजिए 67
90 और 113। 113। लेंथ की बात आती है, लेंथ इसे डबल क्लिक करिए, ये है 60। एक बना लेते हैं, बाकी को तो मिरर ही करना है, तो मिरर तो इजीली हो जाएगा। 50, इसे डबल क्लिक करिए और ये है 40, इसे डबल क्लिक करते हैं, 30 और ये है 15 और क्लोज। ये ऐसा लग रहा है कि मैच नहीं कर रहा है, तो इसे क्लिक करिए और इस लाइन को दोनों को क्लिक करके कॉन्सिडेंट, ताकि मैच रहे। ये प्रॉपर्ली मैच हो गया है। अब इसे हमें करना है मिरर, क्योंकि अपोजिट साइड भी चाहिए, तो यहाँ से क्लिक है मिरर कर और सेंटर लाइन। वैसे अपोजिट पीछे भी चाहिए, तो इसे मैं अप्लाई कर देता हूँ और सेम ऐसे ही चाहिए, तो क्लोज करते हैं और ये एक लाइन लेते हैं, क्लिक। इसको मिरर कर देते हैं, मिरर करने का कॉपी करेंगे कुछ इस टाइप से आ जाएगा। और इस लाइन को सेलेक्ट करिए, या इसके इनको ले लेते हैं मिरर, यहाँ से लेते हैं मिरर तक और ये रेफरेंस, ओके, यहाँ से फिनिश कर दीजिए। और इसे अब करना पड़ेगा हमें एक्सट्रूड और क्लिक। ये एक सिलेक्ट होता है ना, तो ऐसे तो मुझे बहुत टाइम लग जाएगा, तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ से एक्सट्रूड लेता हूँ और इनफर कर्व लेके पूरे को सिलेक्ट करते हैं और वैल्यू करते हैं 100 और ओके। और स्केच जो था, इस स्केच को मैं कर देता हूँ हाइड। आप यहाँ से एज पे लिख लेंगे और 3 का रेडियस, ये काम हम वहाँ पे भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हमें आसान पड़ेगा। और अप्लाई, ऐसे ही अपोजिट साइड में। और इसे कर देते हैं ओके। इस तरह की ये फिलेट हो गया है। अब मैं जाऊंगा इस वाले फेस पे, सिलेक्ट करिए और रेफरेंस वेक्टर लेता हूँ मैं ये वाला और ओके। और थोड़ा जूम करेंगे और सर्किल लेना है यहाँ पे, और क्लिक किया मैंने एक सर्कल और सर्किल लिया 35 का, एंटर। और इसकी अब थोड़ी पोर्शन कर देते हैं। ये जो डायमेंशन है इसे डबल क्लिक करिए, ये है 125, ऐसा आ जाएगा। और ऊपर से जो ये लाइन है यहाँ से है, ये घुमा लेते हैं ये वाली, इसे डबल क्लिक करिए। ये वाला गैप है 36 का और क्लोज करते हैं। अब फिर मुझे ये वाले सर्किल एक और चाहिए, एक सर्किल और लिया और क्लिक करते हैं, ये 35। और फिर इसे मैं कर देता हूँ वर्टिकली अलाइन, और दोनों के बीच का गैप है 57। और मिरर कर देते हैं इन्हें, दोनों कर्व को, सेंटर लाइन, ओके और फिनिश। और इनमें करता हूँ मैं एक्सट्रूड
रिवर्स साइड और थोड़ा सा घुमा लेते हैं। और ये जो वैल्यू है इसको मैं करता हूँ या तो अंटिल नेक्स्ट से ठीक कर रहा है और यूनाइट होना चाहिए। ओके, यूनाइट में अंटिल नेक्स्ट जो है इसने लिया नहीं, तो इसको मैं अंटिल सेलेक्टेड कर देते हैं, सिलेक्शन ये है और ओके। ये ऐसा क्यों आ रहा है? ठीक है, अब ये ठीक आ गया है। स्केच को आप हाइड कर दीजिए और इस एक्सट्रूड को सिलेक्ट करके मैं कर देता हूँ मिरर, क्योंकि बोथ साइड होना है तो मिरर वाला ऑपरेशन जो है आप साथ ही साथ करते जाइए, ताकि जब आप बाकी कोई चीज़ और बनाएं तो आप उसे भूलें नहीं और पुराने वाले ऑब्जेक्ट पे नए वाले ऑब्जेक्ट का इंप्रेशन आता जाए। ये मिरर कर दिया तो कुछ इस टाइप से आ गया है। अब फिलेट लेते हैं और 5 का रेडियस है और फिलेट करना है इन एजेस पे। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। सिर्फ नीचे वाले को रहने दीजिएगा, यहाँ पे 3 का फिलेट है। अप्लाई और घुमा लेते हैं। अप्लाई और अप्लाई। और नीचे की 2 एजेस बची हैं, यहाँ पे है 3 का, क्योंकि यहाँ पे स्पेस जो है थोड़ा सा कम है, तो यहाँ पे 5 का प्रॉपर्ली लग भी नहीं पाएगा, इसलिए हमने इसे कम कर दिया। फिर फिलेट के बाद ऐसा आ गया। अब फिर से स्केच लेते हैं और इस वाले फेस पे मैं क्लिक करता हूँ, रेफरेंस ये लेके ओके। और यहाँ पे जाके मुझे सर्कल बनाने हैं, तो सर्कल लेता हूँ मैं क्लिक, और जो डायमीटर है वो है 10 का, 10। और नीचे भी यहाँ कुछ इन्हें बना लेते हैं। ऊपर से 20 और इन दोनों के बीच का गैप है 45। 45 ऑलरेडी आ ही रहा है, तो इसकी जरूरत नहीं है, डिलीट कर दीजिए इसे। ये वाला डबल क्लिक, ये 45 चाहिए होगा और क्लोज। और इनको मैं करता हूँ हॉरिजॉन्टली अलाइन, हॉरिजॉन्टली अलाइन, हॉरिजॉन्टली अलाइन। और इधर से जो गैप है वो है 120 का, तो इसे डबल क्लिक करिए और 120 क्या कहते हैं और क्लोज। इन दोनों पॉइंट को कर देते हैं वर्टिकली अलाइन और कर दीजिए मिरर। तो यहाँ से जाते हैं मिरर, सेंटर लाइन, ओके, फिनिश। एक्सट्रूड लेते हैं यहाँ से और पूरे को सिलेक्ट करेंगे और इसे करते हैं 60 रिवर्स डायरेक्शन और ये सब्सट्रैक्ट होना चाहिए
और ओके। स्केचेस को करते हैं हाइड और इसे भी कर दीजिए मिरर। तो यहाँ से लेते हैं और लेते हैं मिरर फीचर, प्लेइंग और ओके। इस तरफ भी आ गया। फिर से सेम प्लेन पे चलेंगे, क्लिक और वेक्टर है ये, ओके। और सर्कल लेते हैं, सर्कल इस सेंटर पे आएगा और 15 का डाया तो 2 को ही बना लेता हूँ मैं। और यहाँ जाके कोसेंट्रिक हो गया और फिर मिरर कर दीजिए, अप्लाई, फिनिश। और इसे करते हैं एक्सट्रूड। इसे एक्सट्रूड करना है 12, रिवर्स डायरेक्शन, अप्लाई, स्केच को करिए हाइड और फिर इसे भी कर देंगे हम मिरर फीचर। और ओके। और अब चैम्फर लेते हैं, चैम्फर है 1 का और जो अभी होल्स बनाए हैं इन सभी होल्स पे चैम्फर कर देते हैं, ओके। फिर स्केच लेंगे और इन मिडिल वाले प्लेन पे जाके ओके एक सर्कल चाहिए तो, और सर्किल है 50 का डायमीटर और ये गैप है जो डबल क्लिक करिए, ये है 91.924 एंटर। और इसे वर्टिकली अलाइन कर दीजिए एक्सिस के साथ, फिनिश। और इसे कर देंगे हम पॉकेट, एक्सट्रूड, सब्सट्रैक्ट और ओके। स्केच को कर दीजिए हाइड। फिर स्केच लेंगे और इस प्लेन को मैंने सेलेक्ट किया, रेफरेंस और ओके। और फिर मुझे चाहिए एक रेक्टेंगल और रेक्टेंगल बनेगा नीचे से, सिंपल। और क्लिक आप इसे कॉन्सिडेंट मत करिएगा, सिंपल बना लीजिए। और फिर इसकी डायमेंशन कर लेते हैं, डबल क्लिक, 72 ये है लेंथ, इसकी 90 क्लोज। और यहाँ से लेते हैं ये जो एंड वाला पॉइंट है, क्लिक 96 और ये जो 36 दिख रहा है इसे कर दीजिए डबल क्लिक और 0 और ये शेप आ गई है, क्लोज। अब इसको फिनिश करके मैं करने वाला हूँ रिवॉल्व कट। और इस वाले को रिवॉल्व करना चाहते हैं, एक्सिस वेक्टर ये है और सब्सट्रैक्शन होना चाहिए, ओके। ये कुछ इससे टच हो रहा है, देखिए है ना, ये सब मैच हो गया है, इसकी वजह से ये सब्सट्रैक्ट नहीं हो पा रहा है। तो जो रेक्टेंगल बना है इसकी पोजीशन कुछ ठीक करनी पड़ेगी, ये प्रॉपरली मैच नहीं हुआ है। तो इसे मैंने 0 किया था तो इसे डिलीट करिए, इस गैप को मैंने इंक्रीज़ कर दिया और 2 कर दिया है। अब फिनिश करते हैं,
अब रिवॉल्व वेक्टर और यहाँ से सब्सट्रैक्ट और ओके। अब ये कट हो चुका है। और इस वाले को सिलेक्ट करके मेरे को करना पड़ेगा मिरर अबाउट प्लेन और ओके। कुछ इस टाइप से आ जाएगा। अब स्केच लेते हैं, इसे पहले मैं हाइड कर देता हूँ और स्केच लेते हैं और ऊपर वाले फेस पे चलेंगे। यहाँ पे मुझे बनाने हैं सर्कल। और सर्कल है 100 का डार्क, ये डायमेंशन को चेंज करता हूँ और ये है 60 और ऊपर से 65 और इसे कर देते हैं मिरर। और फिनिश। अब एक्सट्रूड लेके इन कलर को करते हैं इसको थोड़ा सा नीचे से बढ़ा लेता हूँ। ऊपर का कोई ऐसा मैटर नहीं करता, आप थोड़ा सा कम भी कर लो। सब्सट्रैक्ट होना चाहिए और ओके कर दीजिए। स्केच को कर दीजिए हाइड, इस स्केच को भी कर देते हैं हाइड और ये कुछ ऐसा आ गया है। और इस वाले को भी कर देते हैं मिरर प्लेन और ओके। सो फ्रेंड्स, ये कुछ इस टाइप से हमारा जो है क्रैंक केस बन जाएगा। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगी है आपको, पसंद आ रही है अगर वीडियोस हमारी तो लाइक और शेयर करते रहिएगा इस टाइप की, ताकि और वीडियोस हम बनाते रहें। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ, नए ट्यूटोरियल के साथ।